السلام علیکم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، آج جیسا کہ آپ کو معلوم ہے جمعہ کا دن ہے اور اسلامی اور قمری اعتبار سے آج ذی قعد کی 7 تاریخ ہے اور 1442 ہجری چل رہا ہے اور یہ جمعہ
ذیقعد کا پہلا جمعہ ہے اور انگریزی کیلنڈر کے اعتبار سے آج 18 جون 2021 ہے۔ جو حضرات الحمدللہ ماشاءاللہ ہر جمعہ تشریف لاتے ہیں، یقیناً ان کے ذہن میں یہ سوال ہوگا کہ آج حضرت والد صاحب دامت برکاتہم یہاں تشریف نہیں ہیں، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ وفاق المدارس العربیہ پاکستان، جو آپ لوگ جانتے ہیں کہ پورے پاکستان میں جتنے بھی مدارس ہیں ان کا ایک بورڈ ہے اور بہت پرانا ہے، تاریخ میں تو اس کی ہم نہیں جا رہے، بس یہ بتانا مقصود ہے کہ اس کا ایک اہم اجلاس جو کہ منعقد ہونا تھا اسلام آباد میں، حضرت والد صاحب دامت برکاتہم العالیہ کو بھی اس میں شرکت فرمانی تھی، اور اسی سلسلے میں وہ اسلام آباد روانہ ہوئے۔ لیکن کچھ حالات اور مصروفیات کی بنا پر اس جمعہ ان کا یہاں ہونا ممکن نہیں تھا، واپسی ممکن نہیں تھی، جس کی وجہ سے آج کے اس جمعے میں ان کی غیر حاضری ہے۔ اور میں ہمیشہ یہ جملے اس لیے ادا کر دیتا ہوں کہ شاید ان جملوں کی ادائیگی پر ہی میری بخشش ہو جائے، وہ یہ کہ جب ایسا کوئی موقع آتا ہے تو جمعہ اور اس کی جو ذمہ داریاں ہیں، اس کے جو فرائض ہیں، ان کی جو باسعادت ذمہ داریاں ہیں وہ مجھ پر آ جاتی ہیں، اور ہمیشہ کی طرح میں آپ حضرات سے دعاؤں کی درخواست کرتا ہوں کہ اللہ تعالی مجھے اس محراب و منبر اور مصلی کا صحیح معنی میں حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، گو کہ ہم اس قابل نہیں۔ بہرحال آپ کے سامنے قرآن کریم کی دو آیتیں تلاوت کی ہیں دو مختلف جگہوں سے۔ پہلی آیت جو تلاوت کی ہے وہ سورہ احزاب میں سے ہے، اور دوسری جو آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے وہ اس کا تعلق وہ سورہ طلاق سے ہے۔ اور سورہ طلاق قرآن کریم کی ایک بڑی مشہور و معروف سورت ہے اور بہت اہم ہے۔ ویسے تو پورا قرآن کریم ہی بہت اہم ہے، اور یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم نے اس کو اپنے مطالعے سے نکال رکھا ہے، بلکہ اگر دل کی بات پوچھیں تو ہم نے مطالعہ ہی چھوڑ رکھا ہے، چاہے قرآن کریم ہو، احادیث مبارکہ ہو، یا اور کوئی دیگر علوم کی کتابیں ہوں، مطالعہ ہماری اور آپ کی زندگی سے بالکل ختم ہو چکا ہے، نکل چکا ہے۔ آج کل ہر چیز ہمیں اور آپ کو پی ڈی ایف فارمیٹ میں چاہیے، موبائل اور ٹیبلٹ اور کمپیوٹر میں ہر چیز ہمیں مل جائے۔ اور یہ بات آپ کو میں مشاہدے کی نہیں بلکہ خود اپنا ذاتی تجربہ بتا رہا ہوں، اپنا جو میں نے جس چیز کو محسوس کیا وہ یہ ہے کہ آپ مطالعہ کیجئے۔ مطالعے کی اب دو شکلیں ہو گئیں، ایک
तो आप किसी किताब को डिजिटल फॉर्मेट किसी कंप्यूटर पे, मोबाइल पे या और किसी इस तरह के आलात पर आप उसको पढ़ते हैं, उसका मुताला करते हैं। और दूसरी शक्ल जो बहुत पुरानी चली आ रही है वो ये है कि ख़ुद उस किताब में से आप मुताला करते हैं, किताब खोलते हैं, उसके सफ़े पलटते हैं और उसमें जो जिस जगह से आपको मुताला करना है वहाँ से आप मुताला करते हैं। तो मैंने इस चीज़ का अंदाज़ा लगाया कि जो आप मुताला किताब से करते हैं और कंप्यूटर और दीगर आलात में करते हैं उसमें बहुत से फ़र्क हैं, लेकिन जो सबसे बुनियादी फ़र्क है और फिक्र दिलाने वाला जो फ़र्क है वो ये है कि जब आप किसी कंप्यूटर और मोबाइल से मुताला करते हैं तो वो बात आपके जहन में नहीं रहती, वो बात आपके जहन में महफूज नहीं होती। आपने मुताला किया वक्ती तौर पर, अगर आप कहीं उस बात को पेश करना चाहें, उसका तज़किरा करना चाहें, आपको अल्फाज याद नहीं रहेंगे, आपको वो वाक़या याद नहीं रहेगा, उसकी जो असल हकीकत है वो आपको याद नहीं रहेगी। लेकिन इसके बरक्स अगर आप किताब से मुताला करते हैं, आप जो असल किताब होती है उसमें किसी चीज़ को देखते हैं, तो मैंने अंदाज़ा लगाया कि वो बात आपके जहन में महफूज रहती है, बल्कि आप एक जगह या चाहें 10 जगह उसको आप बहुत अच्छी तरह बयान कर सकते हैं। और वजह उसकी ये है कि ये तरीक़ा बुज़ुर्गों का है। ये जो जदीद तरीक़े हैं हम इसको बुरा नहीं कहते, लेकिन हाँ ये बेफ़ायदा हैं, ये नुकसानात से भरे हुए हैं। लिहाजा मेरी अपनी एक ज़ाती राय है कि जब भी हमें और आपको किसी चीज़ का मुताला करना हो ख़ुद उस किताब में से मुताला करें, कोई मोबाइल या कोई कंप्यूटर में ना करें। तो बहरहाल कहने का मकसद ये है कि मैंने आपके सामने जो तिलावत की है जिन आयतों की, वो दूसरी आयत जो है वो सूरह तलाक से उसका ताल्लुक है और ये सूरत कुरान करीम की बड़ी मशहूर और मारूफ सूरत है। इसमें तलाक के अहकाम और दीगर जो भी उसकी शरई हैसियत है और उसके तरीक़ा जो भी इसमें बयान किया गया है, लेकिन आप गौर कीजिए, मैंने जो दो आयतें आपके सामने तिलावत की उसमें एक चीज़ जो है मुश्तरक है और वो है लफ्ज़ तक्वा। पहली आयत जो तिलावत की उसमें भी तक्वे का बयान है, तक्वे के बारे में ज़िक्र हो रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा वक़ूलू क़ौलन सदीदा, कि ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो, अपने अंदर तक्वा पैदा करो। दो लफ्ज़ हैं सब्र और तक्वा, इनकी तफसील आपने सुनी होगी, पढ़ी होगी, लेकिन क़ुरान करीम में जगह जगह ये दो लफ्ज़ आपको मिले हैं, सब्र और तक्वा। सब्र अपने अंदर पैदा करो, अपने अंदर तक्वा पैदा करो। और ये दोनों चीज़ें क्यों पैदा करने का कहा जा रहा है? मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों, हमने जो इनका मतलब अपने जहनों में बना लिया है वो बहुत ही समझ लीजिए कि अर्जल है, बहुत ही नाकिस है। हमने और आपने जो अपने जहन में सब्र का मतलब बना रखा है, जो महफूज किया है, जो समझा है,
वो ये है कि अगर आपको कोई मारे तो आप पिट लीजिए, ये सब्र है। अगर आपके साथ कोई ज्यादती करे आप चुप रहें, अपनी ज्यादती जो है वो होने दें अपने साथ, ये सब्र है। मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों, ये हम और आप धोखे में हैं, ये सब्र नहीं है। तक्वा उसका मतलब क्या है, हमारे जहन में वो हमारे दादा हज़रत मौलाना एहतिशाम अल-हक़ थानवी रहमतुल्लाह अलैह के बयान में हमने तक्वे की बड़ी एक अच्छी मिसाल सुनी। फरमाने लगे कि आजकल हमारा तक्वा ये है, ये उस वक्त की बात है, और बल्कि मैं समझता हूँ अब तो, अगर उस वक्त ये हाल था तो अब आप अंदाज़ा कर लीजिए कि हमारा हाल क्या हो गया। आज हमारा और आपका उस वक्त के ज़माने के एतबार से फरमा रहे हैं कि हमारा और आपका तक्वा ये है कि एक आना मिलता है, उस वक्त यही जो है चलता था, एक आना, दो आना, अठन्नी, चवन्नी, शायद बहुत से लोगों को मालूम होगा। तो फरमाने लगे एक आना किसी को मिल गया तो फौरन ऐलान कर दिया कि जी एक आना मिला है किसी का, किस जिन साहब का भी हो वो आकर हमसे वसूल कर ले। और जहाँ 100 रुपये मिले फरमाया वो चुपके से अपनी जेब में डाल लिया, ये तकवा है हमारा। तो अर्ज़ ये किया कि फरमाने लगे कि हमने सब्र और तकवे का बहुत ही गलत मतलब ले लिया है। वो हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक साहब आए, फरमाने लगे कि बड़े घबराए हुए, परेशान और गालिबन कांप रहे। तो उनसे पूछा कि भाई क्या माजरा है, क्यों परेशान हो? फरमाने लगे कि हुजूर मैं, मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया, मैं उसकी वजह से परेशान। तो उन्होंने पूछा क्यों? कहने लगे कि हुजूर मैं घर से निकला था कुछ खाना खा के, दांत में मेरे कुछ फंस गया, तो किसी साहब का कुछ वो कुछ तिनके रखे हुए थे या क्या क्या चीज़ थी वो, फरमाया कि उसमें से मैंने एक तिनका तोड़ लिया और अपने दांत में जो है वो खिलाल के लिए उसको इस्तेमाल कर लिया, और जो उसका मालिक था उससे पूछा नहीं मैंने, तो ये मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया और मैं अब परेशान हूँ कि अब क्या होगा। तो हज़रत थानवी ने फरमाया कि जब इसकी मैंने बात सुनी तो मुझे कुछ अंदाज़ा तो हुआ कि ये इसका तकवा नहीं, इसको तकवे का हैज़ा है। फरमाने लगे कि मैंने उससे कहा कि अच्छा चलो तुम फिक्र नहीं करो, कोई ये ऐसा गुनाह नहीं है कि जितनी तुम फिक्र में हो, इंशाल्लाह कुछ नहीं होगा। कहने लगे कि कुछ अरसे के बाद मुझे इत्तला मिली कि वही साहब जिन्होंने तिनका तोड़ लिया था और बड़े परेशान थे, उनकी बारे में ख़बर आई कि जहाँ से वो दूध लिया करते थे जिस दुकान से, उसके पैसे लेके भागे हुए। तो फरमाया कि एक तरफ तो तकवे का हाल ये था कि तिनका तोड़ लिया तो कब कभी छूट गई कि इतना बड़ा गुनाह हो गया, और दूसरी तरफ हाल ये है कि एक शख्स के पैसे लेके भागे हुए। हज़रत वालिद साहब दामत बरकातुहुम अलिया, अल्लाह ताला उनकी उम्र में खूब खैर बरकत अता फरमाए, उनसे हमने सुना और यकीनन उन्होंने अपने बुज़ुर्गों ही की बात हम तक पहुंचाई है। फरमाने लगे कि ये जो है किलाबी तकवा होता है। कल्ब कहते हैं कुत्ते को अरबी में, तो ये किलाबी तकवा है। इस तरह के एक मर्तबा एक कोई कुत्ते को आपने देखा है कि उसकी आदत होती है वो एक टांग उठा के जो है वो पेशाब करता है, तो किसी पूछने वाले ने उससे पूछा होगा कि ये क्या माजरा है कि तुम एक टांग उठा के पेशाब करते हो? तो उसने कहा कि भाई मैं इसलिए करता हूँ कि नहीं करूँगा तो मेरी टांग गीली हो जाएगी, नापाक होगी, ख़राब होगी। तो वो भी कोई समझदार होगा, उसने उस कुत्ते से कहा कि अच्छा ये बताओ जो तीन टांगें तुम्हारी ख़राब हो रही हैं उसका क्या करोगे? तो खैर वो
एक मफरूजा है लेकिन बात समझाने के लिए है। बात यह है कि हम और आप तकवा तो इख्तियार करते हैं लेकिन इस तरह के इतना इंतहा पसंद और उसके इख्तियार करने में जो दीगर हम नुकसान कर रहे होते हैं और तकवे की धज्जियां उड़ा रहे होते हैं उस तरफ हमारी न नज़र होती है न फिक्र होती है। तो बहरहाल सब्र और तकवा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इसके इन दो लफ्ज़ों के हमने बड़े गलत माना ले लिए हैं। सूरह तलाक का मैंने ज़िक्र किया था और उसमें मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि इसमें तलाक के अहकाम हैं, उसके तरीक़े हैं और ये एक ऐसा मौजू है, एक ऐसी चीज़ है कि हमारे और आपके मुआशरे में बे इंतहा तौर पर यह पाई जाती है। वो अल्लाह ताला को ने दो चीज़ें जो हैं इस दुनिया में ऐसी बनाई कि एक चीज़ अल्लाह ताला को बहुत पसंद है और दूसरी चीज़ बहुत नापसंद है। वो क्या है? वो ये है कि ग़ुलाम को आज़ाद करना अल्लाह ताला को ये अमल बहुत पसंद है और दूसरा अमल जो बहुत नापसंद है वो है तलाक देना। खुदा ना करे, खुदा ना करे अगर कोई शख्स ये अल्फाज अदा करता है अपनी अहलिया के लिए और उसको तलाक देता है तो उलमा ने लिखा है कि अर्श हिल जाता है। ये इतना बड़ा अमल है, हलाल है, ये चीज़ सही है लेकिन फरमाया बहुत नापसंद है। और इस ये एक मिसाल मैं आपको दे रहा हूँ कि ये आपने देखा है हमारे मुआशरे में तलाक का, वो कहते हैं जी तलाक का रेशो बहुत बढ़ गया है, तलाक़ें बहुत होने लगी हैं। मैं हैरान होता हूँ, आज से अगर आप 10 साल पहले चले जाएं, 20 साल 30 साल पहले चले जाएं और आप जाइए दारुल इफ्ता में किसी भी छोटा हो या बड़ा हो और वहाँ जाके आप पूछें कि जी सबसे ज़्यादा मसाइल किन चीज़ों के, तो आपको वो बताएंगे उसमें पहले या दूसरे नंबर पर तलाक होगी कि जी तलाक के मसाइल बहुत आते हैं, जी तलाक का मसला बहुत पूछा जाता है कि तलाक हो गई नहीं हो गई, ये कहा था वो कहा था। और इसकी ज़रा सी आप अगर तारीख सुन लीजिए इस अमल की, वो ये है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आए और उनकी शरीयत आई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में उनकी शरीयत में ये इतनी कसरत से दी जाती थी और इतनी आम थी ये चीज़ कि उलमा ने लिखा है कि किसी औरत की अगर उम्र जाननी होती थी तो उससे पूछा जाता था तुम्हारी कितनी शादियां हुई हैं, कितनी तलाक हुई हैं। वो एक वाकया लिखा है किताबों में कि एक शख्स उसी दौर में अपनी बीवी को दफन कर रहा था, दफना रहा था, तो वो खड़ा हुआ ये कह रहा था कि ये मेरी गालिबन 23वीं बीवी है और मैं इसका 20वां शौहर हूँ। इतनी कसरत से तलाक़ें होती थी और कोई उसमें ये नहीं था जैसा कि अब हमारे और आपके सामने है कि जी तलाक की इद्दत और इतना वक्त गुजरने के बाद क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, उस वक्त कोई ऐसी पाबंदियां नहीं। तो फरमाया इतनी कसरत से होने लगी, जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शरीयत आई है तो उसमें तलाक सिरे से मना कर दी गई कतई तौर पर।
उसमें तलाक का कोई तसव्वुर ही नहीं था, तलाक का अमल ही जायज़ नहीं। लेकिन क़ुरबान जाइए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद आप अल्लाह ताला ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में भेजा, आपकी उम्मत, आपकी शरीयत नाफिज हुई, तो उसमें एतदाल का रास्ता उस उम्मत को हमें और आपको दिया गया है। तलाक दे दी जाती है इस बुनियाद पर दे दी जाती है कि जी मुझे पसंद नहीं है, हमारी अंडरस्टैंडिंग नहीं बन रही। आजकल आपने देखा, बल्कि हम उन गुनाहगारों में, मैं तो अपने आप को गुनाहगार में ही शरीक करता हूं, कि हमने ऐसे भी देखा कि बड़ी धूमधाम से शादी हुई, पता चलता है पूरा महीना तकरीबात में गुजरा, शादी हुई, 6 महीने बाद इत्तला मिलती है कि जी वो मियाँ बीवी में तलाक हो गई। अच्छा भाई, अव्वल तो जब ये अमल होता है तो फिर सारे रास्ते और दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं कि बस अब कुछ पूछे नहीं, क्यों, कैसे, कब, कुछ नहीं पूछे, बस हो गई। लेकिन फिर भी अगर कहीं से कोई इत्तला आती है, कुछ पता चलता है, तो जो चीज़ें पता चलती हैं वो ये है कि जी बस वो अंडरस्टैंडिंग नहीं थी, बाहमी रजामंदी और एक दूसरे के साथ बन नहीं रही, पसंद नहीं थी। तो अकल के दुश्मन, सवाल ये है कि अगर यही सब करना था तो इतना लाखों करोड़ों का खर्चा क्यों किया भाई, पूरा महीना तकरीबात में क्यों गुजारा, पैसा भी ज़ाय किया, इसराफ किया। मतलब ये नहीं है कि जी इतना पैसा खर्च कर लिया लिहाजा अब तलाक ना दो, ठीक है भाई वो तो एक इख्तियार है, उसको इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन आप ये देखिए कि एक ज़रा सी बात पे कि जी अंडरस्टैंडिंग नहीं थी, पसंद नहीं आया, तो आप ज़रा गौर कीजिए कि अंडरस्टैंडिंग तो आम, आजकल तो बहुत आम है ये चीज़, पहले शायद हम कहते कि नहीं जी शायद मैं गलत कह रहा हूँ, लेकिन अब तो बहुत आम है। अंडरस्टैंडिंग और पसंद नापसंद की अगर बात है तो आप बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि जी वालिद और वालदा से कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही, मैं कुछ कहता हूँ वो कुछ कहते हैं, उनको मेरी बात समझ नहीं आती, मुझे उनकी बात नहीं समझ आती, बहन भाइयों में आपस में अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, पसंद नापसंद का मसला आ जाता है कि जी मुझे इनसे इस बात पे इख्तलाफ है, उनको मुझसे इख्तलाफ है, तो वहाँ पे भी फिर आप ऐसा कीजिए कि कोई रास्ता निकालिए कि उनसे बिल्कुल अलग हो जाए, वालदैन से अलग हो जाए, वालदैन आपको अलग कर दें, बहन भाई आपको अलग कर दें। नहीं, बाज़ मरतबा जहाँ हम काम करते हैं, हमारा जो मालिक है, हमारा जो बॉस है, उससे इख्तलाफ हो जाता है, उसको हमसे इख्तलाफ हो जाता है, तो वो भी फिर, वो तो चले कर भी सकता है कि हमें निकाल दे, हम क्या करें, हम भी जाके फिर उसको, उसके भी मुंह पे कह के आ जाएंगे अल्फाज। तो मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों, ये अमल बहुत बड़ा है, मैंने आपको बताया, उलमा ने लिखा है अर्श हिल जाता है, और हम कितनी कितनी सी बातों पे ये जुमले अदा कर देते हैं कि जी आए दिन अखबार में आप खबरें सुने, मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह अखबार पढ़ता ही नहीं, और उसकी वजह वक्त को तो मैं नहीं कहूँगा कि जी वक्त नहीं मिलता, वक्त तो बहुत मिल जाता है, लेकिन क्या आप अखबार में क्या खबरें पढ़ेंगे, वही खबरें, मर गए, लाइट नहीं, बिजली नहीं, गैस पानी ख़त्म, वही रोज़ाना एक ही खबर आ रही होती है, इलाका चेंज हो जाता है, आदाद व शुमार चेंज हो जाते हैं, खबरें तो वही हैं।
लेकिन उन्हीं खबरों में सुनने में ये आता है कि जी शोहर ने बीवी का कत्ल कर दिया। आप सोचिए ज़रा, कत्ल कर दिया, कितना बड़ा अमल है, कितना बड़ा गुनाह है। और जब उस खबर की आप तफसील सुनते हैं तो उसमें लिखा होता है कि जी खाने में नमक कम था इसलिए कत्ल कर दिया। किसी बात और किसी बात पे नाचाकी हो गई, कत्ल कर दिया। मतलब कत्ल ना हुआ, जैसे कोई लतीफा हो गया। तो मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों, ये सारी बातें बताने का और इनका तज़किरा करने का मकसद ये है कि एक सवाल बहुत पुराना है और बहुत बड़ा है। वो सवाल ये है कि जी शरीयत ने आपको अहकाम दे दिए, आपको तरीक़े बता दिए, लेकिन उन पर अमल कैसे किया जाए, अमल पर आमादा करने वाली चीज़ क्या है। ये एक सवाल है जी। अभी मैंने कत्ल का तज़किरा किया जी, कोई अगर कत्ल करता है उसके लिए क्या हुक्म है। कोई खुदा ना खास्ता तलाक़ का सिलसिला हो जाता है उसके लिए क्या हुक्म है, या और भी दीगर चीज़ें, बेतहाशा ऐसी चीज़ें हैं कि जिन पर सवाल होता है कि जी इनको कैसे रोका जाए, इस पर क्या हुक्म है। और हुक्म हमारे पास मौजूद है लेकिन उस पर अमल कैसे कराया जाए। आम तौर से लोग समझते हैं कि जी किसी चीज़ पर, किसी हुक्म पर अमल करवाने वाली जो चीज़ है वो है इल्म। आपने ये सुना होगा कि जी इल्म देना चाहिए, बहुत अच्छी चीज़ है और हर मुसलमान पर फ़र्ज़ भी है कि वो इल्म हासिल करे। लेकिन मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों, सिर्फ़ इल्म हासिल कर लेने से आप ये न समझिए कि आप किसी हुक्म पर अमल करने लगेंगे और उसको मान लेंगे, बल्कि एक बहुत बड़ा अंसर है कि जो आप भूल रहे हैं, और वो है खौफ खुदा, वो है अल्लाह का डर, जिसको अरबी में तकवा कहा जाता है। और इसी को कुरान करीम ने जगह जगह बयान किया है, इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, अल्लाह का डर अपने अंदर पैदा करो। और इसकी मिसाल भी है। मैंने अर्ज किया कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में, उनकी शरीयत में किस तरह तलाक होती थी और औरत का क्या हाल था। इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में औरतों के अहवाल पढ़ लीजिए, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले के जो हालात हैं, जिसको दौर जाहिलियत कहा जाता है, उसमें तो और भी ज़्यादा ख़तरनाक हालात हैं। वो क्या हैं? फरमाया कि लड़की पैदा हुई उसको जिंदा दफन कर दिया जाता था। जिंदा बच्ची है, जिंदा लड़की है, उसको दफन कर दिया जाता था। ये हाल था औरत का। लेकिन जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हो गए, आपको नबूवत मिल गई, शरीयत नाफिज हो गई, क़ुरान करीम की आयत नाजिल हुई, फरमाए के وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ। क़ुरान करीम की आयत क्या नाजिल हुई कि जिंदा दरगोर लड़कियों से जब पूछा जाएगा कि तुम्हें किस जुर्म में कत्ल किया गया था, तो वो तो जो भी जवाब देंगी सो देंगी। लेकिन आप इस बात पे गौर कीजिए कि जब ये आयत नाजिल हो गई तो एक खौफ, एक डर पैदा हो गया। वो क्या है? वो डर और खौफ है सवाल का, कि आखिरत में सवाल किया जाएगा। जब ये डर और खौफ पैदा हो गया तो आपने देखा कि वो सिलसिला रुक गया, ख़त्म हो गया।
ये हमारी बदकिस्मती है कि आज भी हमारे दुनिया में, हमारे इसी मुल्क पाकिस्तान में, इस्लामी जम्हूरिया पाकिस्तान में अब भी ऐसी ज़हनियत मौजूद है कि जो लड़की के पैदा होने को अपने लिए बाइसे ज़िल्लत समझते हैं, बाइसे तौहीन समझते हैं। अल्लाह ताला उनको हिदायत दे। तो आपने देखा कि जब ये आयत नाजिल हो गई, एक डर और खौफ पैदा हो गया इंसान के दिल में और वो सिलसिला रुक गया। तो क्या ये जो चीज़ है कि जिंदा लड़कियों को दफन करने का जो गुनाह किया जा रहा था, आपने देखा एक डर और खौफ की वजह से रुका। फिर उसके बाद आप अपने मुआशरे में गौर कीजिए। अक्सर मैं इस बात का जिक्र अपनी हलका अहबाब में कर दिया करता हूँ और बड़े डरते डरते करता हूँ कि अल्लाह ताला कहीं कोई गलत बात न कहलवा दे। लेकिन जो बात देख रहे हैं, जो बात महसूस कर रहे हैं, जिसका मुशाहदा कर रहे हैं, वही कहते हैं। वो क्या है, आप अभी जुमे से फारिग होंगे, सड़क पर निकलेंगे, कोई अपनी मोटरसाइकिल पर जाएगा, कोई गाड़ी में जाएगा, आप देखते हैं कोई सीधे हाथ, कोई उल्टे हाथ। मतलब मैं ये कह दिया करता हूँ कि अब हमारे यहाँ शहर में सिर्फ दो जगह ऐसी हैं कि जहाँ से ट्रैफिक नहीं आ रहा फ़िलहाल, हो सकता है अगले 10-15 साल में वहाँ से भी शुरू हो जाए। एक ऊपर से नहीं आता ट्रैफिक और एक नीचे से नहीं आता, बाकी हर सिमट से गाड़ियाँ, मोटरसाइकिल, रिक्शे और पता नहीं क्या क्या आ रहे हैं। चलें, एक सोच एक जहन में ख्याल आता है कि जी रिक्शे वाला है अनपढ़, जाहिल, गंवार, गो के कहना नहीं चाहिए, हमें और आपको नहीं पता वो कौन है, हमें अपने बारे में मालूम नहीं, हम किसी दूसरे के बारे में इस तरह की बात कहें नामुनासिब है। लेकिन एक आम तौर से ये चीज़ जहनों में आती है कि जी ये तो रिक्शे वाला है, गंवार कहीं का, पता नहीं कहाँ रॉन्ग साइड आ गया, ये तो मोटरसाइकिल वाले हैं, पता नहीं कौन सी जगह पे रहते हैं, इनको तो चले वहाँ तक तो फिर कुछ सब्र आ जाता है कि जी अब इनको कौन समझाए। लेकिन जब आप देखते हैं कि एक 40 लाख की गाड़ी रॉन्ग साइड आती है, पजेरो रॉन्ग साइड आती है, तो आपकी अक्ल हैरान हो जाती है कि भाई पजेरो चला रहा है कोई, 40 लाख 50 लाख की गाड़ी चला रहा है, अब इसको कैसे अनपढ़ और जाहिल गंवार समझे। भाई कोई तो पढ़ा लिखा होगा जो इतनी बड़ी गाड़ी है माशाल्लाह। लेकिन गौर कीजिए कि यहाँ पर भी हमारा अंदाज़ा गलत है। हमने मेयार ये बना लिया है कि जो शख्स रिक्शा और मोटरसाइकिल चला रहा है वो तो जाहिल गंवार, और जो 40-50 लाख की गाड़ी चला रहा है वो बड़ा जो है अल्लामा फहामा है। ऐसी कोई बात नहीं है। खैर, असल बात यह है, जो मैं बताना चाह रहा हूं वो ये है कि आप देख रहे हैं कि जी ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी नहीं की जा रही, हालांकि पढ़े लिखे भी हैं। चले जो पढ़े लिखे नहीं हैं उन, वो तो इस बहस से फिलहाल खारिज हैं, लेकिन बात इल्म की हो रही है कि इल्म अमल करवाता है। अगर इल्म अमल करवाता है तो ये क्या हम देख रहे हैं कि जी पढ़ा लिखा आदमी भी रॉन्ग साइड आ रहा है, पढ़ा लिखा आदमी भी सिग्नल तोड़ रहा है, कानून तोड़ रहा है। आप गौर कीजिए, ये जो शख्स कानून तोड़ रहा है इसलिए नहीं तोड़ रहा कि इसको कानून का इल्म नहीं है, बल्कि इसलिए तोड़ रहा है कि इसको पता है कि कोई पूछने वाला नहीं है। इसको मालूम है कि मैं सिग्नल तोड़ दूं मेरे पीछे कोई नहीं आएगा, उसको पता है कि कानून के ऊपर सख्ती नहीं है, कानून का डर उसके दिल में नहीं है। मैं रॉन्ग साइड आ जाऊं, चाहे सुबह आऊं चाहे रात के 12 बजे आऊं, उसको ये मालूम है कि मैं आ रहा हूं, कोई मुझे रोकेगा नहीं, और अगर रोक भी लेगा कोई कानून वाला
तो उसके आगे की बहस में मैं नहीं जा रहा, फिर बहुत से लोग नाराज़ हो जाते हैं। लेकिन आपको मालूम है अगर कोई रोक भी लेता है तो क्या होता है। तो खैर, बात यह है कि चूंकि उसके दिल में डर नहीं है, उसके ऊपर खौफ नहीं है कानून का या कानून नाफिज करने वालों का, लिहाजा वो उस कानून को तोड़ रहा है और उस पर अमल नहीं कर रहा। तो ये बात यहाँ भी साबित होती है कि किसी चीज़ पर, किसी हुक्म पर अमल करवाने का जो सबसे अहम सबब है वो है डर और खौफ। अल्लाह ताला ने जो शरीयत नाफिज फरमाई हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए, जो अहकाम हमें और आपको अल्लाह ताला ने दिए हैं, मैंने पहले भी यहाँ अर्ज़ किया है किसी भी मौके पर, और हज़रत वालिद साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया ही से सुना है, उन्होंने भी कई मरतबा ये बात बयान फरमाई कि उलमा ने लिखा है कि अगर आप क़ुरान करीम की तकसीम करते हैं, क़ुरान करीम में एक हिस्सा ऐसा है कि उसमें आपको अहकाम बयान किए गए हैं, उसमें कवानीन हैं, एक हिस्सा ऐसा है कि जिसमें सज़ा और जज़ा के बारे में लिखा है कि अगर किसी कानून पर अमल नहीं करोगे तो क्या होगा, किसी कानून पर अमल करोगे तो क्या होगा, और फरमाया कि एक हिस्सा वो है कि जिसमें वाक़यात हैं गुज़िश्ता कौमों के, कौम आद, कौम समूद, इनके वाक़यात हैं, बनी इसराइल वाक़यात क्या हैं, वो ये हैं कि भाई इनको भी कुछ अहकाम दिए गए थे, इनको भी कुछ इनके ऊपर कुछ पाबंदियाँ लगाई गई थी, इन्होंने उसका ख़्याल नहीं रखा, इन्होंने उस पर अमल नहीं किया, तो देखो उनके साथ क्या हुआ। वो इबरत हासिल करने के लिए हैं। तो आप गौर कीजिए कि 10 सिपारे आपको अल्लाह ताला ने ऐसे दिए हैं, उलमा ने लिखा है कि अगर इसका शुमार किया जाए तो 10 सिपारे वो हैं कि जिसमें अहकाम हैं, 10 सिपारे वो हैं कि जिसमें सज़ा और जज़ा के बारे में हैं, और 10 सिपारे वो हैं कि जिसमें वाक़यात हैं। जो 10 सिपारे जिसमें अहकाम हैं वो 10 हैं, लेकिन उन 10 सिपारों पर अमल करवाने के लिए आप गौर कीजिए कि 20 सिपारे मौजूद हैं कि जिसमें सज़ा और जज़ा है, जिसमें हालात लिखे हुए हैं कि अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो क्या होगा और क्या नहीं होगा। और अगर कहीं हाशिए ख्याल में तुम्हारे ये बात है कि जी ये तो लिख दिया ऐसा कुछ नहीं होगा, तो कौमों के वाक़यात जाके पढ़ लो कि जब उन्होंने सरकशी की, उन्होंने नाफरमानियाँ की, तो उनके साथ ऐसा हो चुका है, तुम्हारे साथ भी ऐसा हो सकता है। तो 10 सिपारों पर अमल कराने के लिए 20 सिपारे ऐसे हैं कि जिससे खौफ खुदा आपके अंदर पैदा हो। तो मेरे दोस्तों और बुज़ुर्गों, बात दर हकीकत यही है कि जो हमें और आपको अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है क़ुरान करीम में, जो अहकाम हमें और आपको मिले हैं क़ुरान करीम में कि उन पर अमल करना है, तो उन पर अमल करने के लिए सिर्फ़ इल्म काफ़ी नहीं है, बल्कि उसके लिए हमारे दिलों में खौफ खुदा होना चाहिए, और इसी का नाम तक़वा है, और यही असल चीज़ है कि जिसकी आज हमें और आपको, हमारी आने वाली नस्लों को इसकी ज़रूरत है। और जैसा कि मैंने शुरू में अर्ज़ किया था कि जगह जगह क़ुरान करीम में आप देखेंगे लिखा है सब्र और तक़वा, सब्र पैदा करो अपने अंदर, तक़वा पैदा करो। तो ये दो चीज़ें क्यों? इसलिए फरमाया कि जो शख्स अपने अंदर सब्र पैदा करता है, अपने अंदर तक़वा पैदा करता है, अल्लाह ताला ने फरमाया सबसे पहले तो ये तुम्हारी शख्सियत को निखारेगी, तुम्हारा सबसे पहले तुम्हारे किरदार को ये चीज़ महफूज करेगी। और फरमाया कि जो शख्स सब्र और तक़वा इख्तियार करता है, अल्लाह ताला उसको ऐसी जगह से रिज्क अता फरमाते हैं कि उसको उसके वहमो गुमान में भी नहीं होगा। ये रिज्क की बात क्यों फरमाई?
देखिए सब्र का मैंने आपको बताया कि हमने गलत मतलब ले लिया है कि जी कोई मारे तो पिट लो, ज्यादती करे तो होने दो, ये सब्र नहीं है। सब्र के माना ये है कि सबसे पहले अपनी मंजिल का तायुन करो कि जी हमें पहुंचना किधर है, हम चाहते क्या है, और फिर उसकी तरफ चल पड़ो। फरमाया उसकी तरफ अपनी मंजिल को हासिल करने के लिए जो तुम्हें जानी माली या और किसी तरह का नुकसान या कोई परेशानी उठानी पड़े, फरमाया ये है सब्र। और ऐसा होगा, बहैसियत मुसलमान हमें मालूम है कि जी मरने के बाद दो जगह हैं, जहन्नम या जन्नत, और हमारी मंजिल, हमारी कोशिश, हमारा मकसद जन्नत है। अगर जन्नत को अपना मकसूद बनाते हो, अपनी मंजिल मुतायन करते हो, तो अब उसकी तरफ चल पड़ो। और उसकी तरफ पहुंचने में जो तुम्हें मुश्किलात आए उनका सामना करो, उस पर सब्र करो, ये है सब्र। और तकवा, तकवा ये है कि अपने अंदर अल्लाह ताला का खौफ पैदा करो, और ऐसा ना हो कि तुम कहीं डगमगा जाओ और तुम्हारा ईमान कहीं डगमगा जाए और तुम किसी लालच में आके, लालच क्या होगी दुनिया में, कोई दुनियावी फायदा ही होगा, दौलत, ओहदा, मनसब, यही चीज़ें हो सकती हैं दुनिया में लालच की। तो फरमाया किसी लालच में मत आना, अपने अंदर अल्लाह का इतना खौफ पैदा कर लो कि बड़ी से बड़ी कोई दौलत भी तुम्हें ला के दे दे, बड़े से बड़े ख़जाने तुम्हारे कदमों में ला के डाल दे, तुम अपनी बात से मत हटना, कभी अल्लाह ताला के अहकाम को मत बेचना। ऐसा ना हो कि तुम्हारी कदमों में कोई ला के दौलत डाल दे और तुम इंसाफ के तकाज़ों को गलत साबित कर दो, इंसाफ को पूरा ना करो। तुम्हें अल्लाह ताला ने एक ओहदा और मनसब दिया था मुनसिफ का, लेकिन किसी दुनियावी फ़ायदे की गरज से और किसी दुनियावी फ़ायदे में आकर तुम अपने ओहदे और मनसब का गलत फ़ायदा उठाओ। फरमाया ये है तकवा। और तकवे की और सबसे बड़ी और बिल्कुल ताज़ा मिसाल अगर आपको समझनी है, तो अभी एक डेढ़ महीना पहले हम और आप रमज़ानुल मुबारक से फारिग होकर आए हैं। सुबह शाम तकवा, सुबह शाम सब्र। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, जब रमज़ानुल मुबारक में एक रोज़ेदार सुबह सहरी के लिए उठता है, अपने घर में है, अपना रिज्क है, कोई रोकने वाला नहीं है और कोई उसको कुछ नहीं कर सकता, लेकिन आपने देखा वो खाते खाते रुक गया, बस अब नहीं खाऊंगा, और यही नहीं कि सिर्फ खाऊंगा नहीं बल्कि 12-14 घंटे तक नहीं खाएगा, भूखा रहेगा। फिर इफ्तार का वक्त आता है, 14 घंटे से भूखा बैठा है, एक गिलास पानी, एक कतरा पानी वो अपने हलक से उतारने के लिए बेताब है। हाल ये है कि सामने दस्तरखान सजा हुआ है, खाने की तरह तरह की चीज़ें रखी हैं, लेकिन नहीं खा रहा कि अभी वक्त नहीं हुआ। भाई अपने घर में अपने दस्तरखान पे मौजूद हो, अपना ही रिज्क, तुम्हारे ही पैसों से ख़रीदा हुआ रिज्क है, क्या रुकावट है? तो आप देखेंगे कि वो नहीं खाएगा, क्यों? कि अभी अल्लाह ताला का हुक्म नहीं आया है। तो आपने रमज़ानुल मुबारक में सुबह शाम ये मनाजिर नहीं देखे? यही तो है सब्र, यही तो है तकवा। ये ख्याल कि अगर इस वक्त 2 मिनट बाकी हैं और मैं ये चीज़ अपने हलक से उतार लूँगा तो ये मुझे गुनाह मिलेगा, अल्लाह ताला देख रहा है, तो यही तो है तकवा। यही ख्याल तो हर वक्त अपने दिल में और दिमाग में मौजूद रखना है, सुबह शाम सोते हुए जागते हुए ये ख्याल दिल में मौजूद हो कि अल्लाह देख रहा है। अल्लाह ताला का डर यही है। डर से मुराद ये नहीं है कि जी कोई नऊज़ु बिल्लाह कोई सींग है या कोई बहुत ही बुरी चीज़ है, नहीं, ये अदब वाला डर है कि देखो इस वक्त
وقت ختم ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ جب اتنا وقت ہو جائے تو کھانے سے رک جاؤں، اور اب اگر میں نے کھا لیا تو ٹھیک ہے، کوئی نہیں دیکھ رہا، لیکن اللہ دیکھ رہا ہے، یہ تقویٰ ہے. اب 14 گھنٹے نہیں کھایا، یہ تقویٰ بھی ہے اور صبر بھی ہے. بھوک لگ رہی ہے، کاروبار میں دکان پہ جانے کا دل نہیں چاہ رہا، آفس جانے کا دل نہیں چاہ رہا، لیکن جانا ہے، یہ صبر ہے. پھر شام کا وقت جب آیا، افطار کا وقت آ گیا، تو آپ نے دیکھا کہ نہیں کھا رہا. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم یہ ہے کہ جب یہ وقت ہو جائے پھر کھانا. کھا لیا تو مجھے گناہ ملے گا، کیونکہ اللہ دیکھ رہا ہے. تو میرے دوستو اور بزرگو، وقت بھی پورا ہو گیا ہے. بات ساری باتوں کا جو خلاصہ ہے اور مقصد یہ ہے کہ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ جو احکام اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں، اب میں سمجھتا ہوں کہ ماشاءاللہ بہت جو ہے ذرائع وسیع ہو گئے ہیں، بڑھ گئے ہیں. تقریباً سب کو تمام احکام کا معلوم ہے کہ کون سا حکم ہے، کس بارے میں ہے، کس لیے ہے، کس کے لیے ہے. عمل کی کمی ہے، عمل ختم نہیں ہوا ہے، عمل کی کمی ہے. عمل تو ابھی بھی ہو رہا ہے، لیکن یوں سمجھیے کہ آٹے میں نمک کے برابر ہے. تو بات در حقیقت یہی ہے کہ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اب جو ہمیں علم حاصل ہوا ہے، جو شریعت کا علم ہمیں حاصل ہوا ہے، اب اس پر عمل کا وقت ہے. عمل ہمیں کرنا چاہیے. اور عمل کس طرح ہوگا؟ یوں سمجھ لیجئے کہ عمل کرنے کے لیے ایک جز ہم نے حاصل کر لیا، وہ تھا علم. اب دوسرا جو علم، دوسرا جو جز ہے، وہ ہمیں اور آپ کو حاصل کرنا ہے. وہ ہمیں اور آپ کو اپنے اندر اور ہماری آنے والی قیامت تک کی نسلوں کے اندر وہ پیدا کرنا ہے، اور وہ ہے اللہ کا خوف، اللہ تعالیٰ کا ڈر اپنے دلوں میں ہمیں لانا ہے، تاکہ ہم عمل بھی کریں، اور جب عمل کریں گے تو اس کا نتیجہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ایسی جگہ سے تمہیں رزق دوں گا کہ تمہارے وہم و گمان میں نہیں ہوگا. اور یہ دو چیزیں جب تم اپنے اندر پیدا کر لوگے، تو دشمن بڑے سے بڑا دشمن بھی ہوگا، وہ تمہارا بال بھی باقا نہیں کر سکتا. اور یہ وعدہ اللہ تعالیٰ کا ہے، ہمارے اور آپ کے کسی سیاست دان کا وعدہ نہیں ہے. ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ تعالیٰ کبھی اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں فرماتے. تو میرے دوستو اور بزرگو، یہی میری جو معروضات تھیں ان کا خلاصہ تھا. دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس پر عمل کر سکیں. حضرت والد صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا میں پھر ایک مرتبہ بتا دوں، جو لوگ بعد میں تشریف لائے، کہ وفاق المدارس العربیہ پاکستان کا اہم اجلاس اسلام بعد میں تھا، جس میں حضرت کو بھی شرکت فرمانی تھی. اس وجہ سے وہ وہاں گئے، لیکن کچھ مصروفیات کی بنا پر وہ یہاں آج جمعے میں حاضری نہیں ہو سکی. انشاءاللہ اگلے جمعہ ان والد صاحب یہاں موجود ہوں گے، اور جو سلسلہ جہاں منقطع ہوا تھا وہیں سے اس کو جوڑیں گے، شروع ہوگا. دعا فرمائیے اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم عمل کر سکیں. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا باطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ایک اعلان، آپ حضرات سنتوں کی نیت باندھنے سے پہلے سماعت فرما لیں. گزشتہ جمعے سے اعلان شروع ہوا تھا، ہمارے یہاں ماشاءاللہ جو 30 سال پرانا سلسلہ ہے اجتماعی قربانی کا، وہ شروع ہو چکا ہے دوبارہ سے، اس کی بکنگ جاری ہے. تو جو حضرات بھی اس میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیں، اس میں 3 قسمیں ہیں. آپ کو یہ جو دفتر ہے، رضا کار اور ہاشم وہاں بیٹھے ہوں گے، وہاں سے اس کی تفصیل بھی معلوم ہو جائے گی، اور اگر آپ وہاں سے بکنگ کروانا چاہیں تو بکنگ بھی ہو جائے گی. آن لائن بکنگ کروانے کا بھی کچھ سلسلہ ہے، جس کی تفصیل وہیں دفتر سے آپ کو معلوم ہو جائے گی. آپ حضرات اپنے علم میں رکھیے، اور انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ حصہ لیجیے.
اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح الحمد لله الحمد لله الذي جعل الشهور في كتابه اثني عشر في العدة منها أربعة حرم أولها شهر الله المحرم ذو القعدة وثانيها بعده ذو الحجة ومحرم ورجب الذي أفرد عنها وحده ذلك الدين القيم فمن لم يظلم فيهن نفسه فقد بلغ رشده ومن أطاع ربه قد أنجح قصده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أدخرها عنده عدة وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي كمله بالرسالة والنبوة وجلله بالسيادة حيث جعله عبده واعلموا أن شهركم هذا أول الأشهر الحرم العظام يتلقى بالتقوى والطاعة والاحترام ولقد أكرمه رسول الملك العلام عليه أفضل الصلوات والسلام فاعتمر فيه أربع مرات بعد الهجرة فيا له من إكرام فالسعيد من بادر هذه الأيام بالاغتنام والشقي من جعل بقية عمره بغفلة كالأنعام وكيف لا يدرك الخير من هو في النهار والليل في سلام وما ضل من جعل التقوى أمام أما هذه ليالي القبول فبما يغتر المفرد فيه فيها بالأحلام أما هذه ليالي العفو فإلى متى أنت مشغول فيها بطيب المنام تنبه يا هذا فالدنيا أضغاث أحلام ودار الفناء لا تصلح للمقام ستفهم قولي بعد قليل من الأيام وما غاب عنك بعضه ستراه على التمام فاقتد بصفات القوم الذين كتموا الغرام وأفشوا السلام وبذلوا الطعام وأداموا القيام وجانبوا الآثام روي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ما من يوم إلا ملك يهتف في المقابر وينادي يا أهل القبور من تحسدون اليوم فيجيبون ويقولون نحسد أهل المسجد في مساجدهم يصلون ولا نقدر نصلي ويصومون ولا نقدر نصوم
ويتصدقون ولا نقدر نتصدق ويذكرون الله ولا نقدر نذكر فيندمون على تفريطهم اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبغض المعصية وإخلاص النية والرجوع إليك بالكلية وارحمنا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر عباد الله اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى سائر بنات النبي المعصوم زينب ورقية وأم كلثوم رضي الله تعالى عنهن وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس وعلى سيد الشهداء أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمنافقين والمشركين اللهم شتت شملهم اللهم مزق جمعهم اللهم دمر ديارهم
اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واجعل اللهم آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمين واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك وفي جوك من أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر.